Hi guys, welcome back to Current Affairs Adda, and this seems to be an exciting session as we're going to deal with the one of the burning topic of the times, South China Sea and the geopolitics around it. So let's begin. You can avail the notes of all these from the link given below in the description box. So let's begin. Before proceeding, from the exam perspective, I have decided to divide this topic into four parts. We will be dealing the mind map of this is first, the China's growing aggressive behavior and how these small regional countries, the littoral states, retaliate to it. The second, we'll talk about UN clause. It is an important treaty that has been adopted in 1994, and this treaty governs the international waters. The third is India's locus standi. भारत का क्या मत है इन सभी के बीच में, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके आंसर राइटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, बिकॉज ये आपके आंसर का वे फॉरवर्ड है. यू विल कंक्लूड इन दिस वे. एंड द फोर्थ इज नॉट एक्चुअली द टॉपिक बट लिंक टू द टॉपिक इज, क्योंकि चाइना का प्रेजेंस इंडो पैसिफिक रीजन में भी बढ़ रहा है. वी हैव सीन चाइना लीजिंग मेनी आइलैंड्स सच एज पुलागी आइलैंड्स, हम्बनटोटा पोर्ट इन श्रीलंका एक्सेट्रा. तो इंडो पैसिफिक कंट्रीज जो है वो कैसे इसको काउंटर करती है, बैलेंस करती है, by conducting naval exercises and drills in South China Sea. So these are the four basic areas that we are going to cover today. So let's begin. Significance of South China Sea, as you've been reading in newspapers continuously, what are the significance that it is, the you must be knowing that it's the extension of the Pacific Ocean. And the significance is, isko hum do bhag mein fir baatenge. Pehli significance hogi strategic significance, ki us jagah ki kya significance hai, geographical, strategically important. And dusri economical significance. स्ट्रैटेजिकल सिग्निफिकेंस में ये जगह इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ये दो ओशन जो बड़े बड़े महासागरों को जोड़ती है मलाका स्ट्रेट के थ्रू, इट कनेक्ट्स द इंडियन ओशन टू पैसिफिक ओशन बाय मलाका स्ट्रेट. देयर इज वन मोर स्ट्रेट दैट यू मस्ट बी यू नीड टू नो इज द स्ट्रेट दैट कनेक्ट्स द साउथ चाइना सी टू द ईस्ट चाइना सी. प्लीज कमेंट डाउन बिलो द नेम ऑफ द स्ट्रेट, इट बिगिंस विद अल्फाबेट एफ. दूसरी इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो इसका सबसे बड़ा है मराइन रिसोर्सेज की पोटेंशियल बहुत है इसी में. ये इसीलिए बोन ऑफ कंटेंशन बन जाती है क्योंकि काफी लिटरल स्टेट्स के लिए, लिटरल स्टेट्स यानी जो नदी के किनारे के स्टेट्स है उनके लिए ये सोर्स ऑफ लाइवलीहुड और इकोनॉमी के पार्ट बन जाता है. सेकेंडली द पोटेंशियल फॉर ह्यूज ऑयल एंड गैस रिजर्व इन द सी बेड. कमर्शियली ये प्लेस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है. मैंने एक रिपोर्ट कोट किया है UNCTAD, इस रिपोर्ट के तहत 1/3 ऑफ द ग्लोबल शिपिंग पासिस थ्रू इट, मेकिंग इट वन ऑफ द कमर्शियल हॉटस्पॉट्स ऑफ द वर्ल्ड. You can see by a map that it connects basically all the important active commercial places of the world. Right. So, this ke karan ye place ki apni ek significance hai. But everything comes with a price tag. With significance, disputes bhi kafi hai. And most of the disputes, as we all know, owes to the China's magnanimity, both in size, the geographical size, as well as the size of the economy. Significance ka, to sum up significance in four words is overlapping territorial disputes. और इसको समझने के लिए हमें समझना होगा एक क्लॉज है, यूएन क्लॉज, अनक्लॉज. सो लेट्स फर्स्ट अंडरस्टैंड व्हाट इज अनक्लॉज, देन वी विल गोना कम बैक एंड अंडरस्टैंड द डिस्प्यूट. अनक्लॉज होती है ये आपकी कंट्री है, ये कंट्री की एंड है, आपकी टेरिटोरियल लैंड है. इससे 12 नॉटिकल माइल्स जो है आपके टेरिटोरियल वाटर है, इस टेरिटोरियल वाटर में आपके कंट्रीज की रूल्स एंड रेगुलेशंस लागू होगी. नेक्स्ट टू territorial water there is contiguous zone, the next 12 nautical miles, and 200 nautical miles from the base zone, the baseline, it is exclusive economic zone. जहाँ country को exploitative rights दी गई है कि वहाँ के minerals को exploit कर सके और exploration कर सके, biodiversity को explore कर सके. Beyond 200 nautical miles from the baselines, ये international waters है, high seas है, वहाँ पे एक कोई भी particular country का कोई particular right नहीं है. मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर कॉल्स दोस हाई सीज एज ग्लोबल कॉमन्स, जहां पे किसी एक पर्टिकुलर देश का रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं होगा. यू कैन गो थ्रू दिस स्लाइड एंड यू कैन क्लियरली अंडरस्टैंड द एरियाज विच इज विद इन द नेशनल ज्यूरिसडिक्शन एंड द एरियाज विच आर बियॉन्ड द नेशनल ज्यूरिसडिक्शन. तो व्हाट इज द इशू नाउ, द इशू ओवर हियर, द डिस्प्यूट ओवर हियर इज चाइना हैज मेड समथिंग कॉल्ड 9-line क्लेमिंग द. And it is still not clear whether China claims only the land within the 9-line or the water also within the 9-line. This 9-line is in overlapping with the EEZ of the other small littoral states. So there is an overlapping territorial claim. और ये सिर्फ सभी ये basically तीन islands में ये बहुत ज़्यादा पाया गया है. पहला आपका Paracel Island जो China, वियतनाम, ताइवान तीनों claim कर रहे हैं.
अभी फिलहाल ये कम्प्लीटली कंट्रोल्ड है, चाइना के पास इसका कंट्रोल है 1974 से। दूसरा स्पार्टली आइलैंड्स, ये आइलैंड पे चाइना, ताइवान, वियतनाम, फिलीपींस, मलेशिया ये कंट्रोल कर रही है। एंड तीसरा ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज चाइना वॉज स्यूड टू पीसीए बाय फिलीपींस रिगार्डिंग दिस आइलैंड ओनली, इट इज स्कारबोक आइलैंड। ये चाइना और फिलीपींस के बीच की बोन ऑफ कंटेंशन है। और मलेशिया और बीजिंग जो ले अपने क्लेम कर रहे हैं, मलेशिया ब्रुनाई आई एम सॉरी, इन फेवर ऑफ बीजिंग। तो ये बेसिकली ईईजेड और अनक्लॉज के आपके कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए ताकि आप ये टेरिटोरियल ओवरलैपिंग टेरिटोरियल डिस्प्यूट समझ सके। इफ यू विल गो थ्रू दिस पिक्चर यू विल अंडरस्टैंड इन शॉर्ट दैट व्हाट इज दिस डिस्प्यूट ऑल अबाउट। सो ये एक टाइमलाइन मैंने दिया है, यू कैन गो 1994 में अनक्लॉज हुआ, 1997 में चाइना केम अप ऑफ समथिंग कॉल्ड 9-लाइन, 2002 में आसियान और चाइना ने साइन किया था डिक्लेरेशन फॉर द कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ पार्टीज इन साउथ चाइना सी। लेकिन 2013 में फिलीपींस ने क्लेम किया, चैलेंज किया चाइना की क्लेम को ऑफ हिस्टोरिकल राइट्स ऑफ पीसीए में। एंड 2016 में पीसीए ने अपना वर्डिक्ट सुनाया, पीसीए इज परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन एंड वन मोर इंपॉर्टेंट फैक्ट फ्रॉम योर प्रीलिम्स दैट पीसीए इज नॉट द पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशंस, नॉट द पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशंस। व्हाई इज इट फिलीपींस स्यू चाइना टू पीसीए, ये मैंने आपको बताया फिलीपींस इसलिए स्यू किया चाइना को, स्यू मतलब ले जाना कोर्ट पे, इसलिए ले आया क्योंकि फिलीपींस का मानना है चाइना हैज वॉयलेटेड द प्रिंसिपल ऑफ ईईजेड दैट हैज बीन लेड इन अनक्लॉज 1982। पीसीए ये मॉरल विक्ट्री था क्योंकि पीसीए का जो जजमेंट था वो फिलीपींस के फेवर में था। एंड पीसीए हैड एक्चुअली सेड द परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन रूल्ड दैट चाइनाज क्लेम ऑफ 90% इन साउथ चाइना सी इज इलेजिटिमेट अंडर अनक्लॉज and China is intruding into Philippines EEZ via her 9-line. तब China का क्या response था? China ने outrightly इसे reject किया इस ruling को, and China का मत था कि we will solve this issue bilaterally. That is, Philippines and China would solve this issue bilaterally. Neighborhood to literal state से उनका ये मानना है, it is all because of the China's assertiveness in the region, is because of her mammoth size and mammoth economy. Size in terms of geography and economy. You can see this. This is the picture cut see from United Nations PCA. It has said that 9-line. The red color is the 9-line, and according to UNCLOS, this is the EEZ for China, and China claims still here, and it is still not clear if it claims only the land or the water as well beneath the 9-line. US ka kya mat hai? This turns out to be an important point, especially when US and China is in the midst of a so-called Cold War, or to be precisely, the trade war. US has no EEZ in that region, right? Because वहाँ US का territory नहीं है. But US argues in favor of the free navigation of commercial vessels. Important term है, so you have to quote this. If you'll quote this, that would be an advantage. Free navigation of commercial vessels. Baseline से 200 nautical miles के बाद जो एरिया है वो हाई सीज है, इंटरनेशनल वाटर्स है, ग्लोबल कॉमन्स है, वहां पे हर वेसल का फ्री नेविगेशन, हर कंट्री का वेसल फ्री नेविगेट कर सकता है। साथ में यूएस जो आसियान कंट्रीज है, 10 आसियान कंट्रीज है, उसे फाइनेंशियल सपोर्ट देकर मिलिट्री एंड डिप्लोमेटिकली प्लस उनका डिफेंस कोलैबोरेशन को स्ट्रेंथन कर रहा है। इट इज स्ट्रेंथनिंग दी 10 स्मॉलर आसियान कंट्रीज, द स्मॉलर रीजनल पावर्स। एट द सेम टाइम the US has accused Beijing for building a maritime empire and destabilizing the peace and tranquility of the area. India ka kya locus standi hai? Ye aapka way forward hai. After India ka kya mat hai is pe? India Ministry of External Affairs ne 2 din pehle apna statement release kiya. According to that statement, India talks that this is a part of global commons. According to India ke Ministry of External Affairs ke साउथ चाइना सी वॉज अ पार्ट ऑफ अ ग्लोबल कॉमन, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन फर्स्ट, सेकेंड इन एनी डिसीजन शुड बी कीपिंग इन माइंड द इंटरेस्ट ऑफ द पीस एंड स्टेबिलिटी ऑफ द रीजन, एंड थर्ड इंडिया स्टैंड्स फॉर मल्टीलेटरलिज्म प्लस सॉल्विंग एनी डिफरेंसेस थ्रू डिप्लोमैटिक प्रोसेस डिप्लोमेसी। ये 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट है इंडिया का, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन इन द प्लेसेज आउटसाइड द ईज है दैट इज इन ग्लोबल कॉमन्स, सेकेंड पीस एंड ट्रैंक्वालिटी ऑफ दैट रीजन, and third that you must respect the diplomat, you must solve through diplomatic process.
ग्लोबल कॉमन्स का क्या मतलब है कि मैंने आपको पहले भी बताया, वो एरिया जहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर देश का, कंट्री का रूल्स एंड रेगुलेशंस ना आए. एग्जाम्पल्स ऑफ ग्लोबल कॉमन्स है हाई सीज, दैट इज बियॉन्ड 200 नॉटिकल माइल्स फ्रॉम द बेस, एटमोसफियर, अंटार्कटिका, आउटर स्पेस. तो ये रूल कैसे होगा? दीज आर गाइडेड बाई द प्रिंसिपल ऑफ कॉमन हेरिटेज ऑफ मैनकाइंड. जो हमारा फोर्थ डायमेंशन था इस पूरे डिस्कोर्स का, कि क्योंकि चाइना का बढ़ते जा रहा है प्रेजेंस इंडो पैसिफिक रीजन में, हमने देखा उन्होंने तुलागी 99 ईयर्स के लिए लीज में ले रखा है, हम्बनटोटा पोर्ट ले रखा है, उधर वहाँ पे ग्वादर पोर्ट का निर्माण हो रहा है, फिर सीपेक चल रहा है, चाइना इंडियन इंडो पैसिफिक रीजन पे ड्रिल कंडक्ट कर रहा है. इसे काउंटर करने के लिए यूएस अलोंग द क्वाड है, जो क्वाड दैट इज क्वाड इज इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान एंड यूएस. ये क्वाड कंट्रीज जो है साउथ चाइना सी में अपना प्रेजेंस बढ़ा रहे हैं. दे आर कंडक्टिंग डेड ड्रिल्स, नेवल एक्सरसाइजेस इन साउथ चाइना सी आउटसाइड द 200 नॉटिकल माइल्स ऑफ चाइना, दैट इज इन द हाई सीज, इन द इंटरनेशनल वाटर्स. द बेसिक फिलोसफी ओवर हियर इज, यू शो योर प्रेजेंस इन माई नेबरहुड, आई विल गो एंड शो माई प्रेजेंस इन योर नेबरहुड. दिस इज द इंटायर डिस्कोर्स अराउंड साउथ चाइना सी. द जियो पॉलिटिक्स अराउंड इट इज बेसिकली ऑल, दिस इज ऑल अबाउट इट. If you have any other doubts, just comment down below. I'll definitely try to help you out. Keep learning, keep sharing. Thank you, people.